टाणी टाटी टा। अरे एक काम करता हूँ, बाबू भैया को दारू पीने का मैसेज भेज देता हूँ जिससे कि बाबू भैया जल्दी से आ जाए। अरे वाह, ये तो गोलू का मैसेज है। अरे बाबू भैया जल्दी आ जाओ। अरे कहीं बुड्ढी ने तो नहीं देख लिया। काम करता हूँ, इस चम्मच को तोड़ देता हूँ जिससे कि मुझे बाहर जाने का मौका मिल जाए। अरे ये देख बुड्ढी, चम्मच टूट गया। मैं इसे बाहर जाके सही करके लाता हूँ अभी। एक काम करती हूँ, जल्दी से दरवाजे के सामने ईंटे को लगा देती हूँ। काम करता हूँ, कोको कोला की सारी केन को गर्म कर लेता हूँ जिससे कि एल्यूमिनियम बन जाएगा। और अब इस ढांचे में एल्यूमिनियम को डालने की बारी आ गई है। अरे वाह, ये तो नया बन गया फिर से। लेकिन भाई लोगों, इसके बाद मैंने कुछ ऐसा जुगाड़ किया जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। लेकिन उसे देखने से पहले आइए देखते हैं कौन कौन इस भोलेनाथ की फोटो को देखकर इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है। बस नीचे दिए गए लाल कलर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक ही तो करना है दोस्तों। अब एक काम करता हूँ, इस टेप रिकॉर्डर को नीचे रख के चालू कर देता हूँ। आइए बहनों, आपकी गाँव में लगी है साड़ियों की सेल। अरे साड़ियों की सेल लगी है, जल्दी से दरवाजा खोलना पड़ेगा।